अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग ट्राई करने लगे हैं ब्राउनी, फज्जी ब्राउनी। फज्जी ब्राउनी बनाने के लिए फ़र्स्ट ऑफ ऑल हम लोग को लेने हैं 2 अंडे। आपने उनको अच्छे तरीके से कर लेना है मिक्स। इसमें ऐड करें शुगर, उसको मिक्स करें। ऐड करें वनीला एसेंस, कॉफ़ी और कोको पाउडर डालकर इसको मिक्स करें। अब ऐड करें ऑयल, बेकिंग पाउडर और मैदा डालें। अपने नॉन स्टिक पैन में बटर पेपर लगाएं। इसमें सारा मिक्सचर शामिल और 25 से 30 मिनट में कर लें इसको बेक। अब इंजॉय करें अपनी ब्राउनी एंड थैंक्स मी लेटर।